ओए, क्या हुआ? यार घर वालों के खर्राटों ने सोने नहीं दिया। बहुत नींद आ रही है। आई अंडरस्टैंड। ये खराटे दूसरों की नींद खराब करके उनकी हेल्थ पर तो असर डालते ही हैं, साथ ही आपकी हेल्थ के बारे में भी बहुत कुछ बताते हैं। पर ये खराटे आते क्यों हैं? चलिए जानते हैं, और ये भी जानेंगे कि कब ये किसी बड़ी प्रॉब्लम का साइन हो सकते हैं। क्या हुआ? नींद पूरी नहीं हुई? बगल वाला इंसान खराटे मारता रहा? होता है। जरूरी नहीं है खराटे का मतलब गहरी और अच्छी नींद हो। दूसरी बात, कई लोग ये सोचते हैं मुझे खराटे आए, दूसरे की नींद खराब हो गई तो क्या हुआ? जनाब, अगर आपको खराटे आ रहे हैं तो ये आपकी हेल्थ के बारे में भी बहुत कुछ बता सकते हैं। लेकिन इन सब से पहले ये जान लेते हैं कि खराटे आते क्यों हैं। डॉक्टर से ही जानिए। कॉमन प्रॉब्लम है स्नोरिंग की। जब आप सोते हैं तो मसल्स आपके वीक हो जाते हैं, थोड़े लूज हो जाते हैं, मसल्स आपके रिलैक्स हो जाते हैं और जो अंदर सांस की जो नली होती है पतला हो जाता है, छोटा हो जाता है। आप अंदर सांस खींचते हैं तो थोड़ा सा ऑब्स्ट्रक्शन होता है और उससे जो है वाइब्रेशन आ जाता है। कई लेवल्स पे हो सकता है। नाक और मुंह के बीच में जो थोड़ा वाइब्रेशन आ जाए तो उससे स्नोरिंग आ जाती है। जैसे लोग ओल्ड होते हैं थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ जाती है, वैसे वेट ज्यादा हो तो भी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। ओवरवेट या लैक ऑफ फिटनेस से तो ये ज्यादा होना ही है। डॉक्टर्स बताते हैं कि एक होते हैं नॉर्मल खराटे, मतलब कि हर खराटे के बीच में एक फिक्स्ड गैप हो सकता है। खराटों में एक रिदम हो सकता है। बहुत बार जोर जोर से खराटों को स्लीप एपनिया के साथ जोड़कर देखा गया है। इसमें नींद के दौरान इंसान सांस लेना बंद कर सकता है कुछ मोमेंट्स के लिए। इसमें होता यह है कि इंसान अचानक से उठता है सांस लेने के लिए। इसका मतलब है दिमाग में ऑक्सीजन नहीं पहुंचता है। इसकी वजह से ब्रेन स्ट्रोक, हार्ट अटैक, डिमेंशिया, सिर दर्द, मूड चेंज और आपकी याददाश्त भी अफेक्ट हो सकती है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, जिसे ओएसए भी कहा जाता है, उसका एक कॉमन साइन है जोर जोर से खराटे लेना। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, सांस रुकता भी है सोते सोते। बॉडी में स्ट्रेस हार्मोन्स बढ़ जाते हैं और उस वजह से जो है लोगों में ब्लड प्रेशर आ सकता है, हार्ट इलनेस आ सकती है, नींद टूटती रहती है। बिकॉज सांस पूरा नहीं आता तो फिर लोगों की नींद पूरी नहीं होती है। नींद पूरी नहीं होती है तो दिन में अलर्टनेस कम हो जाती है। जहां तक खराटों की बात है तो बहुत मैटर करता है आपका लाइफस्टाइल, आपकी एनर्जी लेवल, आपका वेट और आपकी एज। अगर आप खराटों को कम करना चाहते हैं तो दिन का एक रूटीन फॉलो कीजिए। स्मोकिंग और अल्कोहल से कीप डिस्टेंस प्लीज। कुछ ऐसी मेडिकेशंस होती हैं जो खराटों को बढ़ा सकती हैं, कुछ मेडिकेशंस खराटों को कम कर सकती हैं। तो डॉक्टर से बात कर लीजिए। अपने वेट को जरूर कंट्रोल कीजिए और नाक को साफ रखिए। आप किस पोजीशन में सो रहे हैं ये बहुत मैटर करता है। अगर आप सीधे कमर पर लेट जाते हैं तो आपकी जीभ और चिन के नीचे जो मसल्स हैं वो एयरवे में रुकावट पैदा कर सकते हैं। तो अगर आप खराटे कम करना चाहते हैं तो एक तरफ पलट कर सोएं, पोजीशंस बदलते रहें। खराटों को कम करने के लिए सोने से जस्ट पहले कम से कम खाना खाएं। जहाँ तक स्लीप एपनिया की बात है तो वो लाइफ थ्रेटनिंग हो सकती है कुछ केसेस में, तो डॉक्टर से जरूर संपर्क करें, अपने खराटों के पैटर्न को देखें। जहाँ तक नॉर्मल खराटों की बात है तो मोस्ट ऑफ द केसेस में ट्रीटमेंट इज पॉसिबल। टेक केयर।